हे व्हाट्सअप गाइस, दिस इज साहिल एंड यू वाचिंग साहिल टेक। सो गाइस, आज की इस वीडियो में आपके लिए लेके आऊँ सैमसंग सुपर टूल। तो गाइस, इस सैमसंग सुपर टूल में आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। सैमसंग के आपको सारे फीचर इसमें मिल जाएंगे। आप FRP लॉक रिमूव कर सकते हैं, IMEI नंबर रिपेयर करना है, नेटवर्क रिपेयर करना है, और भी इसमें आपको बहुत से एक फीचर दिए हुए हैं। रिबूट टूल दिए है और भी बहुत से एक फीचर दिए हैं। तो गाइस, इस वीडियो को देखते रहिए। मैं आपको बताऊंगा कैसे डाउनलोड करना है, कैसे इंस्टॉल करना है और किस तरीके से आपको इसे यूज़ करना है। तो गाइस, इस वीडियो को पूरा लाइफ टाइम तक आप जरूर देखिएगा। और फ्रेंड्स, आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उस रेड कलर के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लिएगा और इस बेल आइकन को प्रेस कर दिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। और फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आती है तो उस वीडियो को लाइक कर दिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमारी बहुत हेल्प हो सकती है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दिएगा। तो गाइस, अब मैं आपको डाउनलोड करने का तरीका बता देता हूँ। तो गाइस, डाउनलोड करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ जाना है। इस वीडियो को नीचे आप आएंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यहाँ पे आपको ये देखिए इस तरीके का लिखा होगा डाउनलोड। इसके पास आपको लिंक मिल जाएगी, इस लिंक पे आपको क्लिक कर देना होगा। तो फ्रेंड, अब यहाँ पे आप इस वेबसाइट में आ जाएंगे। यहाँ पे आपको एक कैप्चा सॉल्व करना है छोटा सा। आई एम नॉट रोबोट पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे ये रिडायरेक्ट होगा, इसको ऐड को कट कर दिएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, ये सब कुछ सिलेक्ट करना है। यहाँ पे से रिफ्रेश कर दिएगा जब तक कार, बस या बाईसाइकिल का ना है। तो यहाँ पे देखिए कार का आ गया। जितनी भी कार हैं यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है, कोई भी छोड़नी नहीं है। इसके बाद वेरीफाई पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपका यहाँ पे टिक लग जाएगा। इसके बाद सबमिट पे क्लिक कर दिएगा तो ये रिडायरेक्ट होगा, इसे कट कर दिएगा। ये देखिए फिर से सबमिट पे आप क्लिक कर दिए। तो यहाँ पे आपको स्किप ऐड पे आप क्लिक कर देना है, ये रिडायरेक्ट होगा, इसे कट कर दिएगा। तो यहाँ पे ये देखिए अब मेरी वेबसाइट में आप चले जाएंगे यहाँ पे। तो फ्रेंड, यहाँ पे आप मेरी वेबसाइट में आ चुके हैं। इसके बाद आपको नीचे आ जाना है। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा डाउनलोड लिंक। इसके पास आप देख सकते हैं ग्रीन कलर की लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको यूज़र अपलोड की लिंक मिलेगी। यहाँ पे से आप एक बार में डाउनलोड कर सकते हैं, इसमें करप्ट नहीं होगा। यहाँ पे भी एक छोटा सा आपको कैप्चा सिर्फ सॉल्व करना है। आई एम नॉट रोबोट पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे भी ये बाईसाइकिल, ये देखिए आ गई सारी बाईसाइकिल। यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, कोई भी इसमें छोड़ना नहीं है। तो यहाँ पे ये देखिए सिलेक्ट हो गई। क्रिएट डाउनलोड लिंक यहाँ पे दिया हुआ है नीचे वाले, इस पे क्लिक कर दिएगा। तो यहाँ पे आपको डाउनलोड लिंक मिल जाएगी। ये देखिए डाउनलोड लिंक दी हुई है, इस पर क्लिक कर दिए डाउनलोड नाउ पे। तो अब आपका डाउनलोड होना शुरू हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं डाउनलोड हो, इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो फ्रेंड, यहाँ पे आप देख सकते हैं सैमसंग सुपर टूल आ गई है। इसके बाद आप इसे एक्सट्रैक्ट कर लिएगा। एक्सट्रैक्ट करने के लिए 7zip सॉफ्टवेयर यूज़ करिएगा, क्योंकि वो बेस्ट रहता है एक्सट्रैक्ट करने के लिए। तो यहाँ पे ये देखिए फोल्डर एक्सट्रैक्ट हो चुका है। इस फोल्डर को आप ओपन कर लिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सेटअप मिलेगा और पासवर्ड। सबसे पहले आपको सेटअप को डबल क्लिक करके रन कर देना है। तो अब यहाँ पे इसमें पासवर्ड मांगेगा, इस पासवर्ड को आपको कॉपी कर लेना है। कॉपी करके उसमें पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पे पासवर्ड डाल के इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर दिएगा, फिर से नेक्स्ट। यहाँ पे से क्रिएट डेस्कटॉप आइकन यहाँ पे कर दिएगा आप। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इंस्टॉल हो रहा है, ये सेटअप। तो फाइनली गाइस, ये इंस्टॉल हो चुका है। इसके बाद आप फिनिश पे क्लिक करिएगा तो आपकी ये टूल लॉन्च हो जाएगी। तो यहाँ पे आपको सिंपली लॉगिन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद ओके पे क्लिक कर दिएगा। तो अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये टूल आपकी लॉन्च हो चुकी है। इसमें आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पे मेन में आएंगे तो मेन में आपको देखने को मिलेंगे, ये देखिए कितने सारे फीचर हैं ADB मोड के। इसके बाद यहाँ पे ट्रांसलेशन के ये सब फीचर हैं। ये देखिए यहाँ पे ट्रांसलेट कर सकते हैं लैंग्वेज को। इसके बाद FRP रीसेट करने की ये पूरी है कि ये देखिए यहाँ पे से FRP आप रीसेट कर सकते हैं। सब मॉडल दिए हुए हैं इसके। और यहाँ पे भी ये देखिए इसमें भी बहुत से मॉडल दिए हुए हैं। इसके बाद आप SPD के फ़ोन कर सकते हैं, जैसे कि सैमसंग के SPD आते हैं, और ये कॉलकम के लिए, ये एक्जीनोस के लिए, और ये ADB मोड के लिए। तो यहाँ पे ये पूरी FRP की टूल है। इसके बाद यहाँ पे सर्विस टूल में आएंगे। सर्विस टूल में आपको ये देखिए कितने सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे। रीड NV, वाइप डेटा, ये देखिए वाइप NV, रीड EFS, ये सब आपको फीचर्स मिलते हैं। इसके बाद यहाँ पे भी आपको FRP का फीचर मिलेगा, ये देखिए रीसेट FRP। इसके बाद नेटवर्क टूल में आएंगे। यहाँ पे मॉडल आपको देखने को मिलेंगे, ये सब मॉडल हैं। यहाँ पे से आप IMEI नंबर रिपेयर कर सकते हैं और यहाँ पे से रिपेयर नेटवर्क कर सकते हैं। और यहाँ पे ये देखिए रिस्टोर ओरिजिनल IMEI नंबर कर सकते हैं। इसके बाद रूट करना है, ये देखिए रूट करने का दिया हुआ है। और भी आपको यहाँ पे से फिक्स करना है, फिक्स टूल यहाँ पे मिल जाएगी। रिपेयर USD कोड और यहाँ पे सिग्नल का, ये सब आप रिपेयर कर सकते हैं। और ये देखिए मॉडल दिए हुए हैं इसमें कुछ। यहाँ पे से रीसेट सैमसंग अकाउंट कर सकते हैं। ऐड अरेबिक लैंग्वेज कर सकते हैं। यहाँ पे से पार्टीशन का दिया हुआ है, पूरे पार्टीशन यहाँ पे से कर सकते हैं। तो फ्रेंड, आप देख सकते हैं कितने सारे इसमें फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। तो अब मैं आपको यहाँ पे से चेक करा देता हूँ ये टूल वर्क कर रही है कि नहीं। यहाँ पे रीड इन्फो कर देता हूँ। तो फ्रेंड, यहाँ पे सबसे पहले रिफ्रेश पोर्ट कर देता हूँ मैं। यहाँ पे से पोर्ट मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ।
यहाँ पे ADB का पोर्ट यहाँ पे सिलेक्ट, यहाँ पे सैमसंग का आ जाएगा। ये देखिए यहाँ पे से पोर्ट आ गया मेरा। इसके बाद रीड इन्फो पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ये देखिए ये रीड कर रहा है। तो आप देख सकते हैं ये टूल वर्क कर रही है। और भी आपको यहाँ पे बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं, आप बहुत सी चीज़ें इसमें कर सकते हैं, जैसे कि रीड एन भी कर सकते हैं। ये देखिए ये भी वर्क कर रहा है, पूरे सब चीज़ें इसमें वर्क कर रही है, मैंने चेक किया था, तो आप भी चेक करिएगा। तो गाइस आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दिएगा, और आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया इसे सब्सक्राइब कर लिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।